नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका गवर्नमेंट जॉब्स यूपी में। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज हम दोस्तों बात करेंगे कि इलाहाबाद हाई कोर्ट के स्टेनो क्लर्क और ग्रुप डी की जो परीक्षा की तिथियाँ आई हैं। तो ग्रुप डी में तो एक नॉर्मल सा पेपर होना है सेकंड लेवल का, वो तो 22 जुलाई को मतलब आज ही है। तो उनके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और स्टेनो और क्लर्क की जो है टाइपिंग और स्टेनोग्राफी टेस्ट होने वाले हैं, तो उनके बारे में बात कर लेते हैं हम लोग। इनकी डेट्स के बारे में पहले एक थोड़ा सा देख लेते हैं कि किस किस डेट में है। तो जो स्टेनोग्राफी का आपका स्टेनोग्राफी और टाइपिंग टेस्ट है, कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट है, वो 24 जुलाई को होगा। उसके एडमिट कार्ड्स आप लोगों ने होप से डाउनलोड कर लिए होंगे, नहीं किए होंगे तो अभी जल्दी कर लीजिए। और जो क्लरिकल कैडर मतलब जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट के लिए इंटरव्यू है, मतलब टाइपिंग टेस्ट है सॉरी, वो आपका 25 और 26 जुलाई को होगी। उसके भी एडमिट कार्ड्स लाइव हो चुके हैं, ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। जिन्होंने डाउनलोड किया, ये लिंक है, यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो आप में से कई लोगों ने टाइपिंग टेस्ट के बारे में कुछ जानकारी चाहिए थी, उससे कि टाइपिंग टेस्ट में कैसे क्या ऑनलाइन होगा ऑफलाइन होगा। देखिए यहाँ पे तो उन्होंने दिया है तो कि कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट लिखा हुआ है, दोनों में, स्टेनोग्राफी में भी लिखा है, इंग्लिश और हिंदी स्टेनोग्राफी एंड कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट, और क्लरिकल कैडर में भी लिखा हुआ है कि इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट होगी। बट जो इनके एडमिट कार्ड्स के जो आपके इंस्ट्रक्शंस दिए गए उनको एक बार गो थ्रू कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो आपको टाइम से पहुंचना है, थोड़ा सा जल्दी ही पहुंच जाना है। ठीक है, और दूसरी चीज़ सबसे फोरमोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आप वैसा आई कार्ड मतलब अपना वैसा आइडेंटिटी कार्ड ले जाएंगे जिसमें आपकी फ़ोटो और आपकी सिग्नेचर साफ़ हों। कोशिश ये की जाती है हमेशा कि ऐसा आई कार्ड ले जाया जाए जिसमें आपने जो फॉर्म भरते टाइम जो फ़ोटो अपलोड की हो वही उस आई कार्ड में लगी हो, तो आपके लिए बहुत ही सुविधाजनक रहता है वो चीज़। ठीक है, तो ऐसा ही कोई आई कार्ड लेते जाएगा, चाहे वो ड्राइविंग लाइसेंस हो, पासपोर्ट हो, पैन कार्ड हो या ऑफिस का आई कार्ड हो, आपका फ़ोटो और सिग्नेचर जिसमें साफ़ हो। और दूसरी चीज़ ये, इसमें आप चौथा पॉइंट देखेंगे, इसमें चौथा पॉइंट ये वाला देखेंगे, प्रश्न पत्र जो लिखा है इसमें, मैं आपको दिखाता हूँ इस तरह से, एक मिनट, ये वाला पॉइंट। प्रश्न पत्र बंटने के बाद किसी भी अभ्यर्थी को टंकन परीक्षा के मुद्रित अभिलेख में हस्ताक्षर किए बिना परीक्षा केंद्र छोड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी। मतलब इस पॉइंट से ये साफ जाहिर हो रहा है कि जो आपकी टाइपिंग होगी वो कंप्यूटर पे ही होगी, बट आप जब जो आपको मैटर टाइप करना होगा वो आपको मैटर रिटन में प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है, आपको मैटर दिया जाएगा, ठीक, चाहे इंग्लिश का चाहे हिंदी को। इंग्लिश और हिंदी टाइपिंग में भी टाइम का अंतर है जो है उसमें, मतलब इंग्लिश का टाइमिंग अलग है और हिंदी का टाइमिंग अलग है। तो आपको मैटर दिया जाएगा, पहले जैसे इंग्लिश टाइपिंग है तो इंग्लिश का मैटर दे दिया आपको। फिर जब आपका टाइम स्टार्ट होगा तब आप कंप्यूटर पे उसको टाइप करना शुरू करेंगे, और टाइप करने के बाद आप उसका प्रिंट आउट लेंगे। प्रिंट आउट लेने के बाद उस पर आप सिग्नेचर करेंगे और तभी आप जाएंगे। बहुत ही इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूँ और इसको मिस मत कीजिएगा, नहीं तो बहुत लोग क्या होता है कि बिना साइन किए वो चले जाते हैं अपने प्रिंट आउट में और फिर वो उनका डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। ठीक है, जब आप टाइपिंग दे लेंगे, ठीक है, जैसे 5 मिनट की टाइपिंग है, 10 मिनट की टाइपिंग है, आपको जो मैटर मिला है, ठीक है, वो आप मैटर जब टाइप कर लेंगे कंप्यूटर पे, ठीक, कंप्यूटर पे टाइप करेंगे, उसके बाद आप उसका प्रिंट आउट निकालेंगे। ठीक है, और कंप्यूटर पे टाइप करना है तो मेरे जहाँ तक वो MS वर्ड पे ही टाइप कराया जाएगा या लाइनेक्स ओपन ऑफिस राइटर पे टाइप कराया जाएगा। ठीक है, MS वर्ड या लाइनेक्स ओपन ऑफिस राइटर। वैसे लाइनेक्स पे कराना तो बहुत ही ईजी नहीं रहेगा, तो सबसे ईजी और उनके लिए सबसे अच्छा ऑप्शन रहेगा MS ऑफिस वर्ड पे। ठीक है, MS वर्ड पे वो टाइप करा लेंगे, उसको आप प्रिंट देंगे। जब आपका टाइम ख़त्म हो जाएगा तो वो खुद ही आपको इन्फॉर्म करेंगे, उसको आप प्रिंट देंगे। और अगर उन्होंने कोई सॉफ्टवेयर बनवाया होगा जिसमें आपको सिर्फ प्रिंट करना होगा और वो एक टाइम पे चलेगा, तो आपको मैटर दे दिया जाएगा, वो आपको टाइप करना होगा। उसके बाद उसका आपको प्रिंट आउट निकालना है। प्रिंट आउट हो सकता है कि वो खुद ही निकाल के दें, तो उसका आपको प्रिंट आउट निकालना है और उस पर सिग्नेचर ज़रूर करना है। ठीक है,
उस पर सिग्नेचर किए बिना आपको नहीं जाना है। अगर आप उस पर सिग्नेचर नहीं करेंगे तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, ठीक है। और बाकी तो इसमें कोई ऐसा इंस्ट्रक्शन नहीं है जो आपको ना समझ में आए। दोनों ही टाइपिंग 10-10 मिनट की होंगी, ठीक है। यहाँ पे आपको साफ इसमें दिया गया है, ये देखेंगे आप 9 और 10 पॉइंट में। ये द इंग्लिश टाइपिंग क्वेश्चन पेपर will contain passage of 300 words and the typing test is for 10 minutes। इंग्लिश में 30 की स्पीड लानी है आपको, तो 300 वर्ड का आपको पैसेज दिया जाएगा क्वेश्चन पेपर, जिसमें 300 वर्ड लिखे होंगे, ठीक है। और हिंदी में आपको 25 की स्पीड लानी है, इसलिए 250 वर्ड का आपको पैसेज एक क्वेश्चन पेपर मिलेगा, जिसमें 250 वर्ड्स का पैसेज होगा। अब यहाँ पे बात होती है कि किन्हीं किन्हीं की स्पीड बहुत ज़्यादा होती है, तो वो क्या करेंगे, जैसे आपको 300 वर्ड का जो पैसेज मिला है इंग्लिश में बाई चांस, तो 300 वर्ड का पैसेज मिला, आपकी स्पीड 30 शब्द पर मिनट से 30 वर्ड्स पर मिनट से ज़्यादा है, आप 35 की स्पीड लिखते हैं, आप 40 की स्पीड लिखते हैं, तो आपका वो 300 वर्ड का पैसेज जो है वो ख़त्म हो गया। तो आप उसी पैसेज को दोबारा रिपीट करेंगे। जैसे ही आपका पैसेज ख़त्म हुआ है, वही पैसेज आप दोबारा रिपीट करेंगे। ये टाइपिंग टेस्ट का एक रूल होता है। होप सो कि आप लोगों को पता होगा, नहीं पता होगा तो अब पता चल जाएगा, ठीक है। तो आप सभी को पहले तो मतलब बेस्ट ऑफ लक टाइपिंग टेस्ट के लिए। बहुत ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही कामली टाइपिंग टेस्ट दिया जाता है, ठीक है। बहुत परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मंगल में आपका मंगल फ़ॉन्ट आप लोगों ने अब तक सीख ही लिया होगा, बहुत ही आसान सा फ़ॉन्ट है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। हिंदी में आपको 250 वर्ड्स का पैसेज मिलेगा, वो आपको टाइप करना है, ठीक है। अगर वो आपको पूरा पैसेज ख़त्म हो जाता है 250 वर्ड्स का, तो आप फिर से शुरू से उसको टाइप करना शुरू कर देंगे बिना किसी से कुछ भी पूछे, क्योंकि अगर आप इधर उधर पूछने लग जाएंगे तो वैसे आप ये सारे इंस्ट्रक्शंस आपको वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट से पहले भी दिए जाएंगे, तो उनको भी एक बार आप गौर से सुनेंगे। इसीलिए जल्दी पहुँच जाइएगा। और केवल इंग्लिश कीबोर्ड ही आपको दिया जाएगा, इसमें यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। मतलब कोई लोग वहाँ पे मांग करने लगते हैं कि नहीं हमें हिंदी कीबोर्ड चाहिए, वो तो हिंदी वाला कीबोर्ड आपको नहीं मिलेगा, सिर्फ इंग्लिश वाला कीबोर्ड मिलेगा, जिस पे इंग्लिश के लेटर्स होते हैं। हिंदी वाले अगर कीबोर्ड पे आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उसको बंद कर दीजिए, ठीक है, वो मत करिएगा, ठीक है। तो अच्छे से टाइपिंग टेस्ट दीजिए। और टाइपिंग के बारे में कई बार हम लोग आप लोगों को बता चुके हैं कैसे क्या करना है, कैसे तैयारी करनी है, तो सबको कई बार बता चुके। नहीं भी अगर आपने नहीं देखा है तो अब हमारे गवर्नमेंट जॉब्स यूपी के ऐप पे जाएंगे, तो गवर्नमेंट जॉब्स यूपी के ऐप पे जाएंगे, आप मेन्यू में जाएंगे, तो आप उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे टाइपिंग ज़ोन है। टाइपिंग ज़ोन में आने के बाद आप हिंदी एंड इंग्लिश टाइपिंग अ व्यू है, इसको देख रहे हैं, ये वाली चीज़ हिंदी एंड इंग्लिश टाइपिंग अ व्यू, इसको आप ओपन करेंगे। इसमें आपको कई सारी चीज़ें, कई सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। आपको इसमें सॉफ्टवेयर्स भी मिल जाएंगे कई सारे, ठीक है। मंगल फ़ॉन्ट भी कैसे क्या करना है, सब कुछ इसमें आपको मिल जाएगा। एक नया सॉफ्टवेयर हमने कुर्तीदेव का डाला था, तो बहुत अच्छा सॉफ्टवेयर है, आप ये देख सकते हैं। ये सॉफ्टवेयर है ऊपर वाला, ये हमने नया डाला है, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो इसको आप एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा। जिनको टाइपिंग में कुछ भी दिक्कत है, इस पर भी मेरा नेट ऑफ है इस पर, इसलिए फ़ोटोज़ नहीं दिखा रहे हैं, तो इस पर सारी फ़ोटोज़ दिखा, तो ये ज़रूर देख लीजिएगा। जिन्होंने ऐप नहीं डाउनलोड कर रखी है वो ऐप ज़रूर डाउनलोड कर ले, देखिए इस पर आपको इतनी सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है, ठीक है। और चलिए, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और ये वीडियो उनसे ज़रूर शेयर कर दीजिएगा जिनकी टाइपिंग टेस्ट है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, नमस्कार, और अच्छे से टाइपिंग दीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ऐप हमारी डाउनलोड कर लीजिए। धन्यवाद।